एक गिर के नीचे। Bring them down here and I'll put them off for you. ये देखें आप सलमान भाई ने 3 पकड़ी है, 2 तो खुद ही गिर गए नीचे। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह नजर बस से बचाए कि कमाल हो गया। लेकिन या तो एक भी नहीं आ रही थी, 3 दिन आ गई। ये देखिए आप सलमान भाई की माशाल्लाह से किस्मत चेक करें। ये 2 नीचे जमीन और 1 ही है। ये देखिए और ये बहुत बड़ी है और माशाल्लाह से इसके जो बनेगा ना No, it's not the reason, no. Hey, do you want a bucket up there? ये आप देख सकते हैं सर। एक और आ गई वो ऊपर से आप देखें। Bro, put that bucket up there on your ear, Pete. You don't mind it. देख ले भाई। दो लाख के नहीं मैंने पहले रज़ा भाई ने मिसिल तोड़ दी। हाँ भाई। Bro, या शान भाई शान नहीं दी क्या? अबे पैसे हलाल के दिए यार। जान तेरी शर्ट पूरी नीचे नहीं जा रही। माशाल्लाह से ये कैमरे से किसी को नहीं तुमने छोटा निकाला हुआ है, अंदर नहीं जा रहा पूरा। Hey, you put your bucket there. Then I've got one. Yeah. Oh, you got one. All right. I wind it up. Yeah. Right. You got some. सादिक भाई का भी खुल गया। लेकिन बच्चियां पकड़ा है। सादिक भाई पकड़ चुके हैं। सिर्फ बच्चियां। और आ गई भाई, आ गई ये कम लगी है। निकल गई। और ये शान की जो अब लग गई है, लग गई है, लग गई है। तोड़ दी, सील तोड़ दी। अरे लग गई। अब लग गई। दोनों में निकल गई एक। चार थी, तीन निकल गई। तेरे भाई ने भी पकड़ ली। माशाल्लाह तेरे भाई ने पकड़ ली। बच्ची ना वो पकड़ ली, बहुत भारी है। एक और आ गई। ये दो पकड़ने और जल्दी से पता नहीं खा के आए आज ये। अल्लाह ही जानता है क्या खा के आए। आप देखिए दो मछलियां। I'm loving it. First time ever caught fish. 4 of them together. बड़ी लगी है। Don't go mad. आप ये देखें माशाल्लाह से कि आपको भाई कहाँ खड़ा हुआ है। ये आपका भाई कहाँ खड़ा हुआ है ये देखिए। ये कमाल है। हाथियों के ऊपर तो आ गए लेकिन नीचे भी जाना है। सलमान भाई की अभी 3 मछलियां ये देखिए पेट के अंदर। और फिर भाई मेरा ये टूट गया। Boss, it's broken. Is it working now? सलमान भाई के इसको बुलाना यार। टूट चुका है और बहुत ज्यादा हिल रही है। वो तो मैं नीचे उतर गया ना। भाई अब किसी के पास आए तो फौरन नहीं निकालना, मुझे बता देना ताकि मैं जो If you've got a cold box, you've got a box to come in. Yeah, you've got the box. Yeah, if you've got a box, put them in the box. Yeah. Got an ice box. Yeah, that's where they want to go. Gone. What are we doing? Seabed. Oh, That's the seabed. It's too much line now. Yeah. Go along Yeah, the bottom. if you let too much line out, it keeps Oh, snappy. it's right back there. Miles out. और ये अगर सारी बातें ये उर्दू में करते ना सादिक भाई कुछ समझ में आता, लेकिन खैर इशारों की बात होती है। और ये समझ क्या कह रहा था उसे समझ में आया हमारी। ये कह रहा था कि इसको हिलाते रहे। वो बाहर तो आ जाए। बहुत नीचे चला गया, नीचे बहुत चला गया। दादी भाई पकड़ा पकड़ा पकड़ा। Okay, put some in there. Put some in there first. Put ice on. Yeah, put it there. Should I bring mine? तो ये फिश का हिसाब किताब क्या ये बराबर की तकसीम होगी? इंशाल्लाह। हाँ फिर ठीक है। मतलब तो कुछ लोगों तो मिलेगी नहीं। तो सारी तू ही ले आएगा। 9 हो गई है। माशाल्लाह 9 गिन भी रहा है। अबे 4 लगी थी एक साथ मेरी। सबको अलग अलग जगह करनी चाहिए। ज़्यादा डालो ब्रो, ज़्यादा अभी नहीं है। सी बैग्स की ट्राई सी बैग्स की
तो है लेकिन मैंने आज तक कभी ट्राई नहीं किया इतना हो कि वाटरप्रूफ देखा तो था कि वाटरप्रूफ दिखा तो IP76। हाँ क्योंकि ये देखो ना ये अंडर वाटर भी कर सकते हैं हाँ अभी जब वो आएंगे तो दिखा देंगे। पहले पकड़ी जाएगी